أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा वीडियो है वो गेमिंग पीसी को किस तरह से आपने असेंबल करना है, बनाना है, उसके मतलब है। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें और बेल वाले निशान को प्रेस करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये जो हमारे पास बॉक्स के अंदर ये बिल्कुल मिनी मदरबोर्ड है। अब गेमिंग का इतना स्मॉल मदरबोर्ड आ गया। ये राइजन 9 है। इसके अंदर हम जो है राइजन 9 7900X प्रोसेसर को फिक्स करेंगे। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले जो केसिंग लेनी है, केसिंग के अंदर इस मदरबोर्ड को हमने फिक्स करना है और उसके बाद ये मदरबोर्ड को हम इस साथ जो हमारे पास केसिंग है इसमें फ़िक्स किया है। उसके बाद हम इसमें राइजन 9 प्रोसेसर लगाएंगे। उसके बाद हम इसमें 16 GB की 2 रैमें और 1 TB SSD हार्ड डिस्क लगाएंगे। ये हमने इसके अंदर जो है मदरबोर्ड को फिक्स कर दिया है। इसके अंदर हमने राइजन 9 प्रोसेसर को लगा दिया और DDR4 16 GB की हमने जो है 2 रैम लगा दी हैं और ये हमने इसके अंदर विजय कार्ड को फिक्स कर दिया है। अब हम प्रोसेसर के ऊपर ये कूलिंग हीट सिंक लगाएंगे। इस तरह से आपको गेमिंग सिस्टम के मतलब किसी किस्म का कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स में बॉक्स में जाकर हमसे रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपने गेमिंग सिस्टम असेंबल कराना हो तो फिर भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारे पास हर तरह के गेमिंग सिस्टम अवेलेबल है। अब हम ये जो प्रोसेसर के ऊपर पेस्ट लगा रहे हैं और उसके बाद हम ये प्रोसेसर हीट सिंक को फिक्स करेंगे।
इस तरह से हमने ये सिस्टम को असेंबल कर दिया है और ये हमारा गेमिंग सिस्टम जो रेडी हो गया है। Ryzen 9, ये हमारे पास जो गेमिंग सिस्टम है i9 Ryzen i9 है और इसका जो प्रोसेसर का स्पीड है 700X है और इसके अंदर हमने 16 GB की यानी कि इसमें 32 GB अभी रैम है DDR4 और इसका बिल्कुल स्मॉल मदरबोर्ड है। ये इतना बड़ा गेमिंग का बड़ा मदरबोर्ड होता है लेकिन ये लेटेस्ट मॉडल है, लेटेस्ट मदरबोर्ड है और बिल्कुल स्मॉल मदरबोर्ड है। तो आप इस तरह से खुद सिस्टम को असेंबल कर सकते हैं वरना आप हमसे भी करवा सकते हैं। तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए हमें इजाज़त दें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो इस तरह से